my dear friends, I am Professor Varan Khan and this is the part 4 of unit number 4, transient and steady state response analysis of the subject automatic control system. In the previous videos we have studied about transient and steady state response, what is the meaning of steady state response, what is the meaning of transient response, which are the various standard input signals for a control system, and we also have studied the response of first order system for various types of standard inputs like step input, impulse input, then ramp input. So what are the various responses generated from these standard inputs, and based on these standard inputs the names of these responses are given. Like if the standard input is step input signal, then the response is also called as step response, as well as if it is impulse, so it is called as impulse response. So in today's video we are going to discuss about the second order system. So we have completed first order system, so we'll begin with second order system, and second order system we only have to study the step response, that is the response of control system to a step input, and we'll see slightly some of the part of impulse response, that is the response of control system to the impulse input signal. Okay, so let us begin. Response of second order system. In a previous video, in previous lecture, we have seen what is the meaning of second order system, what is the meaning of first order system. Okay, so we have seen first order system has the denominator term S. So if this S is having power 1, then that particular system is called as first order system, right? So let us discuss the time response of second order system now. And if you consider the following diagram, agar aap ye following diagram dekhte hain, is consider karte hain, so is diagram mein aapko ek reference input signal dikhega, R of S. So is R of S ke basis par hi hamara jo hai output produce hota hai, kyunki hamara C of S hai, right? And here the transfer function of this block is given, that is omega n square upon s into s plus 2 delta omega n. So this is the gain, or you can say transfer function, of this block. This block is connected with a feedback element, and this feedback element or this feedback system is having negative feedback with a value as an unity. Okay, so here an open loop transfer function, this is open loop transfer function omega n square upon s into s plus 2 delta omega, is connected with a unity negative feedback control system. Okay, so this whole system is your closed loop system, but this particular part is your open loop transfer function, right? Now this is connected with a feedback system. Now all of us know the transfer function of this closed loop feedback system, negative feedback system, is your C of S divided by R of S, that is your transfer function, which is equals to G of S divided by 1 plus G of S. So here instead of G of S we have this value omega n square upon s into s plus 2 delta omega. Okay, so let us go ahead. We know the transfer function of closed loop system, yes, that I have written already. It is given by cs upon rs is equals to gs upon 1 plus gs. Yeh hamara transfer function hai closed loop control system ka. जीएस की जगह पर, जी ऑफ एस की जगह पर अभी हम क्या करेंगे, जो हमारी ट्रांसफर फंक्शन की वैल्यू है, ओरिजिनल गेन की वैल्यू है, ब्लॉक की गेन की वैल्यू है, वो रख देंगे, दैट इज ओमेगा एन स्क्वायर अपॉन एस इंटू एस प्लस टू डेल्टा ओमेगा.
सो ये रखने पर मुझे ये इक्वेशन कुछ इस तरीके से नजर आएगा, राइट। सो इट विल बी ओमेगा एन स्क्वायर अपॉन एस प्लस टू डेल्टा ओमेगा डिवाइडेड बाय वन प्लस ओमेगा एन स्क्वायर डिवाइडेड बाय एस इंटू एस प्लस टू डेल्टा ओमेगा। सो इसको अगर मैं सिंप्लीफाई करता हूँ इस ट्रांसफर फंक्शन को, सो ये ट्रांसफर फंक्शन मुझे कुछ इस तरीके से नजर आएगा, फाइनली कुछ इस तरीके से वो नजर आएगा, विच इज इक्वल्स टू ओमेगा एन स्क्वायर अपॉन एस स्क्वायर प्लस टू डेल्टा ओमेगा एन इंटू एस प्लस ओमेगा एन स्क्वायर। ये मेरा ट्रांसफर फंक्शन है इस सिस्टम का, और इस क्लोज लूप सिस्टम का अगर मैं ये ट्रांसफर फंक्शन देखता हूँ तो इसके अंदर ये जो एस है, जो डिनोमिनेटर वाला एस है, इस डिनोमिनेटर वाले एस का जो पावर है इट इज टू, उसके रेस टू में कितना है, टू है। इसलिए ये जो एस की पावर है टू, इट डिनोट्स दैट दिस सिस्टम, दिस कंट्रोल सिस्टम इज सेकेंड ऑर्डर सिस्टम। कौन सी ऑर्डर की है, सेकेंड ऑर्डर की। देखो हम सेकेंड ऑर्डर कब डिफाइन कर रहे हैं, जब हम इनपुट दे रहे हैं तब हम सेकेंड ऑर्डर डिफाइन नहीं कर रहे, जब हम हमारा ट्रांसफर फंक्शन फाइंड आउट कर रहे हैं कंट्रोल सिस्टम का तब हम क्या कर रहे हैं, डिफाइन कर रहे हैं वेदर इट इज फर्स्ट ऑर्डर और सेकेंड ऑर्डर। सो अगर आपका जो ट्रांसफर फंक्शन है वो अगर वन अपॉन जो पहले इसमें था वन अपॉन एस टी प्लस वन है या वन प्लस एस टी है, तो इस तरीके से है, और इसमें एस की जो ऑर्डर है अगर वन है तो ये हो जाएगा फर्स्ट ऑर्डर हो जाएगा। जो भी ट्रांसफर फंक्शन है उसके बेसिस पर हमारा सिस्टम का ऑर्डर डिफाइन होता है, ओके। अगर आपका इनपुट देने के बाद में, फॉर एग्जांपल ये हमारा ट्रांसफर फंक्शन है, इसमें ओमेगा एन या डेल्टा की अगर मैंने इनपुट्स दिया और इसके बाद में ये एस रेज टू टू आता है तो दैट इज नॉट सेकेंड ऑर्डर, ओके। आफ्टर गिविंग इनपुट अगर ये एस स्क्वायर हो जाता है, एस क्यूब हो जाता है, तो ये हमारा सेकेंड ऑर्डर नहीं है। ट्रांसफर फंक्शन में उस एस का डिनोमिनेटर में जो एस है उसकी वैल्यू कितनी होनी चाहिए, यस वन या टू। सो वन अगर है सो इट विल बी फर्स्ट ऑर्डर, अगर टू है तो उसकी पावर अगर टू है तो इट विल बी सेकेंड ऑर्डर सिस्टम, ओके। नाउ अगर आप यहां पर देखते हैं, सो दिस इज योर ट्रांसफर फंक्शन। नाउ दिस ट्रांसफर फंक्शन हैज द कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन, इसके अंदर एक कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन है, जैसे कि ये नीचे का डिनोमिनेटर वाला टर्म है एस स्क्वायर प्लस टू डेल्टा ओमेगा एन एस प्लस ओमेगा एन स्क्वायर इज इक्वल्स टू जीरो, ओके। सो ये कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन के अगर हम रूट्स निकालते हैं, सो इफ यू गेट रूट्स बाय द फॉर्मूला माइनस बी प्लस माइनस अंडर रूट बी स्क्वायर माइनस फोर ए सी अपॉन टू ए, जब हम लेते हैं ये जो रूट्स निकालने का फॉर्मूला है, राइट, ये रूट कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन का रूट इससे निकालते हैं, तो अगर ये फॉर्मूला हम यहाँ पर यूज करते हैं, सो आई गेट द रूट्स एज माइनस टू ओमेगा डी एन प्लस माइनस अंडर रूट टू डेल्टा ओमेगा एन होल स्क्वायर। सो दिस शुड बी लाइक दिस, टू माइनस टू डेल्टा ओमेगा एन एंड दिस इज टू डेल्टा ओमेगा एन स्क्वायर माइनस फोर ओमेगा एन स्क्वायर अपॉन टू, ओके। सो इट इज इक्वल्स टू माइनस टू डेल्टा इंटू ओमेगा माइनस टू डेल्टा इंटू ओमेगा दिस वन दिस टर्म रिमेन्स सेम प्लस माइनस ओमेगा एन अंडर रूट डेल्टा स्क्वायर माइनस वन अंडर रूट डेल्टा स्क्वायर माइनस वन डिवाइडेड बाय टू डिवाइडेड बाय टू, ओके। नाउ इफ आई अगेन सिंप्लीफाई इट, अगर इसको मैं और सिंप्लीफाई करता हूँ तो ये टू टू क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, ये हो जाएगा माइनस डेल्टा ओमेगा एन प्लस माइनस ओमेगा एन अंडर रूट डी स्क्वायर माइनस डेल्टा स्क्वायर माइनस वन। सो ये माइनस डेल्टा ओमेगा प्लस के साथ ये पूरी टर्म एक बार रहेगी, मतलब वो एक रूट बन जाएगा, और ये माइनस डेल्टा ओमेगा और ये माइनस के साथ ये टर्म रहेगी, ये दूसरा रूट बन जाएगा, ओके। अब इसमें तीन अलग अलग कंडीशंस हमको देखना है,
तीन कंडीशंस बेस्ड ऑन दीज रूट्स, ये रूट्स के ऊपर बेसिस पे तीन कंडीशन बनती है। व्हेन द टू रूट्स आर इमेजिनरी, जब भी ये टू रूट्स इमेजिनरी है तब, सॉरी ये टू रूट्स इमेजिनरी आते हैं जब ये डेल्टा जो है, दिस डेल्टा अगर ये जीरो है तो, इफ दिस डेल्टा इज जीरो देन दिस टू रूट्स आर इमेजिनरी, इफ दिस डेल्टा इज इक्वल टू वन ओके देन दिस टू रूट्स आर रियल एंड इक्वल, दोनों भी रूट्स कैसे रहते हैं, रियल रहते हैं और साथ ही साथ में इक्वल रहते हैं। इफ दिस डेल्टा इज ग्रेटर देन वन दैट इज मीन्स इट इज पॉजिटिव ओके, सो ये दो रूट्स रियल है बट दे आर नॉट इक्वल, ये इक्वल नहीं है। एंड इन दिस डेल्टा लाइज बिटवीन जीरो टू वन, अगर ये डेल्टा जीरो टू वन में लाई करता है देन दिस टू रूट्स आर कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट, ये दोनों भी रूट्स कैसे रहते हैं, कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट रहते हैं ओके। सो जो हमारा इक्वेशन है रूट्स के पहले का, उसके ऊपर मैं वापस से एम्फेसाइज करना चाहूंगा। सो दिस इज अवर ट्रांसफर फंक्शन ओके, ये हमारा ट्रांसफर फंक्शन है ओके। नाउ दिस ट्रांसफर फंक्शन इज सी एस अपॉन आर एस इज इक्वल टू दिस होल टर्म, सो इसको हम क्या कर सकते हैं, सिंप्लीफाई कर सकते हैं, इस आर एस को इस साइड में हम रख सकते हैं राइट। सो इसको जब आर एस, व्हेन वी कैन री राइट द इक्वेशन सी एस इज इक्वल टू ओमेगा एन स्क्वायर अपॉन एस स्क्वायर प्लस टू डेल्टा ओमेगा एन एस प्लस ओमेगा एन स्क्वायर इन द होल टर्म इन ब्रैकेट मल्टीप्लाइड बाय आर ऑफ एस, दैट इज योर रेफरेंस इनपुट। सो दिस इज योर इक्वेशन। नाउ अब इस इक्वेशन को हम क्या करेंगे, आगे सिंप्लीफाई करेंगे। पहली चीज क्या करते हैं, हम इस इक्वेशन का लैपलेस ट्रांसफॉर्म लेते हैं। सो टेक लैपलेस ट्रांसफॉर्म ऑफ दिस सी ऑफ एस, इट विल बी सी ऑफ टी, और जो भी दूसरी टर्म है, ये जो बची हुई टर्म है, इसका भी लैपलेस होगा राइट। टेक लैपलेस ऑफ आर ऑफ एस, आर ऑफ एस का क्या हो जाएगा, आर ऑफ टी हो जाएगा। ओमेगा एन इज योर नेचुरल फ्रीक्वेंसी, ये नेचुरल फ्रीक्वेंसी रिप्रेजेंट करता है। एंड डेल्टा इज योर डैम्पिंग रेशियो ओके। सो फॉलो दिस स्टेप्स टू गेट रिस्पॉन्स, मतलब ये स्टेप्स हमको फॉलो करना है टू गेट द आउटपुट और रिस्पॉन्स ऑफ द सेकेंड ऑर्डर सिस्टम इन द टाइम डोमेन। सो टेक लैपलेस ऑफ दिस इनपुट सिग्नल आर ऑफ टी का, पहले तो लैपलेस ले लो ओके, आर ऑफ टी का आर ऑफ एस का लैपलेस लो, इट विल बी इक्वल टू आर ऑफ टी ओके। जो भी इनपुट सिग्नल रहेगा, इफ दिस इज स्टेप सिग्नल, अगर वो स्टेप सिग्नल है तो स्टेप सिग्नल का क्या करना है आपको, लैपलेस निकालना है ओके। पहले तो उसका लैपलेस ट्रांसफॉर्म निकालना है ओके, दिस आर ऑफ टी का। देन कंसिडर दिस इक्वेशन सी ऑफ एस, यू वुड हैव दिस आर ऑफ एस फ्रॉम दिस स्टेप नंबर वन, ये आर ऑफ एस आपके पास में रहेगा स्टेप नंबर वन से, इस आर ऑफ एस को पुट अप करना है इस इक्वेशन में, दिस इज योर स्टेप नंबर थ्री। देन हमको सी एस मिल जाएगा बेस्ड ऑन दिस आर एस। सो अगर सी एस मिल गया है, अगर इट इज इन द फॉर्म ऑफ लैपलेस, लैपलेस के अगर स्टैंडर्ड फॉर्म में है तो उसका पार्शियल फ्रैक्शन लेने की जरूरत नहीं है, अगर नहीं है तो पार्शियल फ्रैक्शन लेना पड़ेगा, ए प्लस बी प्लस सी समथिंग जो भी पार्शियल फ्रैक्शन उसका बनेगा। और वो होने के बाद में जो हमारा सी एस निकलेगा उसका क्या करना है आपको, इनवर्स लैपलेस निकालना है ताकि आप सी ऑफ टी जो है वो फाइंड कर सके, मतलब हमारा आउटपुट इन टाइम डोमेन फॉर सेकेंड ऑर्डर सिस्टम ओके। सो लेट अस गो अहेड, स्टेप वन हम करते हैं। तो पहली चीज है हमारा इनपुट, सो इनपुट यहाँ पर हमारा क्या है, स्टेप है ओके, स्टेप सिग्नल इनपुट है। सो स्टेप सिग्नल अगर हमारा इनपुट है तो उसकी वैल्यू क्या रहती है, वो सब चीजें हम देखेंगे। सिंस द इनपुट इज स्टेप सिग्नल, सो आर रिस्पॉन्स इज ऑल्सो कॉल्ड एज स्टेप रिस्पॉन्स, एंड वी आर डूइंग इट फॉर सेकेंड ऑर्डर सिस्टम, हम उसको सेकेंड ऑर्डर सिस्टम के लिए कर रहे हैं। सो कंसिडर द यूनिट स्टेप सिग्नल एज एन इनपुट टू सेकेंड ऑर्डर सिस्टम, सो योर लैपलेस ट्रांसफॉर्म ऑफ यूनिट स्टेप सिग्नल इज वन बाय एस, आर ऑफ टी जो निकाला है मैंने इट इज इक्वल टू वन बाय एस ओके, आर ऑफ एस जो निकाला है वो है वन बाय एस सॉरी। देन वी नो द ट्रांसफर फंक्शन, हमको ट्रांसफर फंक्शन पता है क्या है, ओमेगा एन स्क्वायर डिवाइडेड बाय एस स्क्वायर प्लस टू डेल्टा ओमेगा एन एस प्लस ओमेगा एन स्क्वायर ओके। फिर इसको सी एस इस आर एस फिगर ले लेंगे वापस से, और जो आर एस की वैल्यू है वो पुटअप करेंगे। सो वो पुटअप करने के पहले
हम पहली चीज देखेंगे, हमारे पास में चार केसेस मैंने आपको बताया था। अगर डेल्टा इज इक्वल टू जीरो है तो ये इमेजिनरी रहेंगे रूट्स, डेल्टा इज इक्वल टू वन है तो ये रियल और इक्वल रहेंगे, वगैरह वगैरह। इस तरीके से चारों भी केसेस हमको क्या करना है, स्टडी करना है। सो लेट अस अंडरस्टैंड द केस नंबर वन। डेल्टा जब जीरो है तो ट्रांसफर फंक्शन के ऊपर क्या इफेक्ट रहेगा, या हमारा जो स्टेप रिस्पॉन्स है या जो हमारा आउटपुट है वो क्या आएगा, सो ये हमको स्टडी करना है। सो सब्स्टिट्यूट डेल्टा इज इक्वल टू जीरो इन द ट्रांसफर फंक्शन। हमारा ट्रांसफर फंक्शन मैं वापस से लिख देता हूँ आपके लिए यहाँ पर, सी ऑफ एस अपॉन आर ऑफ एस इज इक्वल टू वॉट, ओमेगा एन स्क्वायर डिवाइडेड बाय एस स्क्वायर, राइट, टू डेल्टा ओमेगा एन एस, टू डेल्टा ओमेगा एन इंटू एस प्लस ओमेगा एन स्क्वायर। ओके, ये मेरा ट्रांसफर फंक्शन है ओमेगा एन स्क्वायर। तो इसके अंदर ये जो डेल्टा है ये मुझे क्या डालना है, इज इक्वल्स टू जीरो डालना है। तो जब मैं इसको जीरो डालूंगा तो ये पूरी की पूरी टर्म जीरो हो जाएगी, इसलिए मेरे पास जो रिमेनिंग टर्म है दैट इज ओमेगा एन स्क्वायर अपॉन एन स्क्वायर प्लस ओमेगा एन स्क्वायर, ये बचती है, बराबर है। सो ये मेरा ट्रांसफर फंक्शन है जब डेल्टा इज इक्वल्स टू जीरो है। ओके, डेल्टा क्या है, डैम्पिंग रेशो। सो डैम्पिंग रेशो अगर जीरो है तो ये मेरी टर्म इस तरीके से कन्वर्ट हो जाएगी। अब इसको मैं सी एस के फॉर्म में कन्वर्ट करूंगा, सी एस के फॉर्म में कन्वर्ट करने के लिए आर ऑफ एस इधर लेना पड़ेगा। सो आर ऑफ एस इधर ले लिया, आर ऑफ एस की वैल्यू आपको पता है सिंस वी आर यूजिंग स्टेप इनपुट, आर ऑफ एस इज इक्वल टू वन बाय एस, सो ये वन बाय एस से मल्टीप्लाई हो जाएगा। सो योर सी एस विल बिकम ओमेगा एन स्क्वायर अपॉन एस स्क्वायर प्लस ओमेगा एन स्क्वायर इंटू वन बाय एस। सो ये जो है ये मेरा वैल्यू आ गया आर ऑफ एस की वैल्यू डालने पर, सी एस की वैल्यू ये आ गई मेरे पास में। अगर ये चीज़ स्टैंडर्ड फॉर्मेट में है, मतलब हमारे लैपलास के स्टैंडर्ड में है, तो इसमें पार्शियल फ्रैक्शन लेने की ज़रूरत नहीं है। अगर नहीं है तो पार्शियल फ्रैक्शन लेना पड़ेगा। सो अप्लाई हमने डायरेक्ट किया क्योंकि ये स्टैंडर्ड फॉर्म में है, इसलिए हमने लैपलास इनवर्स डायरेक्टली अप्लाई किया। सी ऑफ एस है तो उसका सी ऑफ टी हो जाएगा, सी टी हो जाएगा ओमेगा एन स्क्वायर अपॉन एस इंटू एस स्क्वायर प्लस ओमेगा एन स्क्वायर, ये जो टर्म है इसमें से वन बाय एस जो है उसका यू ऑफ टी मतलब वन होगा। यू ऑफ टी अगर मैं कॉमन निकालता हूँ तो इट विल बी यू ऑफ टी माइनस कॉस ऑफ ओमेगा एन इंटू टी। सो ये जो बची हुई टर्म है ओमेगा एन स्क्वायर अपॉन एस स्क्वायर प्लस ओमेगा एन स्क्वायर, इसका बनता है कॉस ओमेगा एन इंटू टी इंटू यू ऑफ टी। ओके, सो ये लैपलास कुछ इस तरीके से रहेगा, यू ऑफ टी माइनस कॉस ओमेगा एन टी इंटू यू ऑफ टी। सो इसमें से यू ऑफ टी कॉमन निकाल लिया, सो वन माइनस कॉस ओमेगा एन टी इंटू यू ऑफ टी, वो कुछ इस तरीके से हमारा रिस्पॉन्स रहेगा। सो दिस इज द रिस्पॉन्स ऑफ सेकेंड ऑर्डर सिस्टम टू यूनिट स्टेप इनपुट। यूनिट स्टेप रिस्पॉन्स है यूनिट स्टेप इनपुट को सेकेंड ऑर्डर सिस्टम का, जब डेल्टा कितना है, जीरो है। सो इससे क्या पता चलता है, इट विल बी, सो योर रिस्पॉन्स विल बी कंटिन्यूअस। ये कैसा रहेगा, कंटिन्यूअस टाइम सिग्नल रहेगा विद अ कॉन्स्टेंट एम्पलीट्यूड एंड फ्रिक्वेंसी। सो दैट इज द कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ दिस स्टेप इनपुट व्हेन डेल्टा इज इक्वल टू जीरो। सो इट विल बी अ कंटिन्यूअस टाइम सिग्नल विथ ए कॉन्स्टेंट एम्पलीट्यूड एंड फ्रिक्वेंसी। लेट अस गो अहेड, लेट अस अंडरस्टैंड केस नंबर टू व्हेन डेल्टा इज वन। सो डेल्टा वन हम पुट अप करेंगे, सो इट विल बी ओमेगा एन स्क्वायर इनटू ओमेगा एन स्क्वायर अपॉन एस स्क्वायर प्लस टू ओमेगा एन एस प्लस ओमेगा एन स्क्वायर। सो इसमें वन पुट कर दिया है मैंने डेल्टा का, तो ये टर्म कुछ इस तरीके से बदल जाएगी। ओके, सो दिस इज नथिंग बट योर ए स्क्वायर ए प्लस बी होल स्क्वायर, ए प्लस बी होल स्क्वायर का ये एक्सपांशन है। सो इसी तरीके से एस प्लस ओमेगा एन का होल स्क्वायर का वो एक्सपांशन यहाँ पर मुझे देखने मिल रहा है, इसलिए उसको मैंने इस टर्म में लिख दिया इंटू आर ऑफ एस, मतलब इस आर ऑफ एस यहाँ का इधर आ गया। सो वन बाय एस पुटअप करो फिर से इक्वेशन में, वन बाय एस पुटअप करने पर जो मेरा सी ऑफ एस है वो कुछ इस तरीके से आएगा ओमेगा एन स्क्वायर अपॉन एस इन ब्रैकेट एस प्लस ओमेगा एन होल स्क्वायर, ए प्लस बी होल स्क्वायर का फॉर्मूला वो बना लिया मैंने। ओके, अब सिंस इट इज नॉट इन अ स्टैंडर्ड फॉर्म ऑफ लैप्लस विल डू पार्शियल फ्रैक्शन। सो पार्शियल फ्रैक्शन में क्या होगा,
ये जो टर्म है इसमें यस, ये एस प्लस ओमेगा एन स्क्वायर, ये सब चीजें क्या हो जाएगी, सेपरेट हो जाएगी. सो इट विल बी ए अपॉन एस प्लस बी अपॉन एस प्लस ओमेगा एन सी अपॉन एस प्लस ओमेगा एन होल स्क्वायर. ओके, सो आफ्टर सिंप्लीफाइंग विल गेट द वैल्यूज ऑफ ए बी सी, वन माइनस वन माइनस वन एंड ओमेगा एन रिस्पेक्टिवली. सो सब्सटीट्यूट करो उसको हमारे पार्शियल फ्रैक्शन के इक्वेशन में, सी ऑफ एस की इक्वेशन में. सो यू विल गेट दिस सी एस लाइक दिस, वन बाय एस माइनस वन बाय एस प्लस ओमेगा एन माइनस ओमेगा एन अपॉन एस प्लस ओमेगा एन होल स्क्वायर. ओके, एंड इफ यू अप्लाई लैपलास ट्रांसफॉर्म ऑन बोथ साइड्स, सो उसको हम हमारा रिस्पॉन्स बोल सकते हैं. सो इट विल बी, इट इज इक्वल्स टू 1 माइनस ई ओमेगा एन टी माइनस ओमेगा एन टी ई रेस टू माइनस ओमेगा एन टी इंटू यू ऑफ टी. सो इसमें मुझे कॉन्स्टेंट टर्म भी देखने मिल रही है, मतलब हमारा स्टेडी स्टेट रिस्पॉन्स भी है, साथ ही साथ में हमारा ट्रांजिएंट रिस्पॉन्स भी यहाँ पर मुझे देखने मिल रहा है. सो ट्रांजिएंट, ये जो है ट्रांजिएंट रिस्पॉन्स है, और ये जो है ये मेरा कॉन्स्टेंट रिस्पॉन्स है. सो जो यूनिट स्टेप रिस्पॉन्स है सेकेंड ऑर्डर सिस्टम का, ओके, सो इट इज इक्वल्स टू सी ऑफ टी, वन माइनस ई रेस टू ओमेगा एन टी माइनस ओमेगा एन टी ई रेस टू माइनस ओमेगा एन टी इंटू यू ऑफ टी, वेन यूर डेल्टा इज इक्वल्स टू वन, जब डेल्टा कितना है इज इक्वल्स टू वन है. सो दिस यूनिट स्टेप रिस्पॉन्स ऑफ सेकेंड ऑर्डर सिस्टम विल ट्राई टू रीच द स्टेप इनपुट इन स्टेडी स्टेट. सो ये दो केसेस अभी हम देखते हैं, नेक्स्ट वीडियो में बची हुई हमारी दो केसेस हम स्टडी करेंगे. टिल देन